Okay, so hi everybody. So hi everyone once again. So my name is Urvashi and I am live straight from the page of 7 Entertainment. So all right guys, so as you know, this quarantine has become the quarantine marathon, and every day we are coming up with at least 5 to 6 artists who are entertaining you throughout the day. So guys, who all are joining me, I need to tell you that do go to the 7 Entertainment official page in Instagram and click a follow button. And of course, let me tell you that today we have a very beautiful, very talented singer all the way from, yes, Jorhat, Assam. And she's a wonderful, wonderful artist. She is so beautiful. And let me tell you that she is a fabulous singer, a great performer and a very good hearted person, जो कि हमें थोड़ी देर में यहाँ पर join करने वाले हैं. And of course, आप लोग चाहें तो you know, you guys can also follow me on Instagram. My name is Urvashi Talwar and my Instagram handle page is anchor Urvashi Talwar. So okay guys, so once again I extend you all a very warm welcome. Pokhar Bazaar presents The Quarantine Live with today we have none other than Priyanka Bali, who will be joining us very soon. बहुत ही जल्दी वो हमें यहाँ पर join करने वाली हैं यहाँ पर. And of course guys, let me tell you that every day throughout this lockdown period we're gonna have different artists. So I'm sure that you all are gonna quickly go to the 7 Entertainment's official page and hit the follow button. All right, so before I proceed and before I call her, let me tell you that this is one of the most difficult period for the entire nation, and here 7 Entertainment have come up with this initiative of this quarantine marathon where we have lots of artists. And of course guys, in a short while Priyanka hame yahan par join karne wali hai. So before she joins, main chahungi ki jitne bhi log hain, please aap log sabhi live aaye. Hello girl, hello, kaise ho aap? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? I mean, you know, being a part of this quarantine tunes marathon, सबके मूड एकदम फ्रेश हो जाते हैं. I mean, you know, seeing all the artists every day, 7-8 artists entertaining, पूरा session हो जाता है. मतलब दिन अब कैसे बीतता है पता नहीं चलता है. So first of all, welcome on board. Thank you so much for joining us. Thank you. अच्छा, आप मुझे ये बताइए कि जैसे कि आप सब आप जानते हो कि नॉट इवन अ सिंगल सिटी, पूरा का पूरा देश सेल्फ आइसोलेटेड है, लॉकडाउन है, तो आप अपने आप को कैसे बिजी रख रहे हैं इस लॉकडाउन पीरियड में? पहली बात तो ये है कि हमें रहना ही है घर पे. और इसीलिए हम लोग क्या हो रहा है अभी घर पे सबके साथ टाइम बिता रहे हैं, अपने फैमिली के साथ, या तो गाना गा के या गाना सुन के. कुकिंग मुझे बहुत अच्छा लगता है, कभी कभी बना लेती हूँ थोड़ा सा, तो ऐसे ही चल रहा है. और ओके, सो प्रियंका, आपके बहुत सारे यहाँ पर फैंस हैं जो यू नो आपकी आवाज सुनने के लिए बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, बट कहते रहा थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से आप हमें मिली, बट मिली सर. So can we start the session? शुरू करते हैं. Yeah, sure. With the first song. So okay. मैंने सुना है आपका ओढ़नी song is very famous and I would like to hear that. Well, ये गाना मैंने गाया था अनिरुद्ध के साथ, तो okay. Shapeless Money उन्होंने बनाया था, बहुत ही अच्छा था. First experience उन लोगों का बहुत अच्छा था उन लोगों के साथ, तो थोड़ा सा गा लेती हूँ, ठीक है? हाँ, sure. ये ओढ़नी ओढ़ो तो सरक जाए, ओढ़नी ओढ़ो तो सरक जाए, ये ओढ़नी ओढ़ो तो सरक जाए, ओढ़नी ओढ़ो तो सरक जाए. That was super amazing. अच्छा, आप मेरे को एक बात बताओ, हम सबकी बहुत सारी हॉबीज होती है, राइट? हाँ जी. तो आपकी क्या हॉबीज हैं? हॉबीज मुझे डांस करना भी अच्छा लगता है, सिंगिंग इज माय पैशन. ओके, सो डांस और कुकिंग और ड्राइंग,
अच्छा, मुझे ना पता चला है सूत्रों के अनुसार कि आप सीजन के टाइम में कम से कम मिनिमम 30 days में 25 gigs करते हो. तो आप अपने आप को, मतलब जब हम इतने सारे गिग्स करते हैं, शोज करते हैं, तो ऑफ कोर्स देयर आर लॉट ऑफ ट्रैवलिंग, स्लीपलेस नाइट्स. तो आप अपने आप को कैसे चार्ज अप रखते हो कि एनर्जी पूरी बरकरार रहे? एक्चुअली जो लाइफ में जो एक सपोर्ट मिलता है ना, वही मेरी एक बहुत अच्छी, मतलब एक एक मेरा बहुत ज्यादा, मतलब वही एक पावर है जो मुझे, मतलब हर रोज मुझे ये करने के लिए एक सपोर्ट देता है. तो मुझे वही जो सपोर्ट ऑडियंस से मिलता है, उसी से मैं चार्ज हो जाती हूँ. ओके प्रियंका, आपने जो कोलैबोरेशन किया था शेमलेस मानी एंड अनिरुद्ध बोला, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा था उनके साथ? आपने उनके साथ बहुत अच्छा, कोलैबोरेट किया? बहुत ही अच्छा ओके, लगा, बहुत सो अच्छा देर आर लगा. लॉट ऑफ और पीपल. हाँ, आप बोलो बोलो, मैं सुन रही हूँ, आज मैं यहाँ सुनूंगी. पे और यहाँ पे ही मैंने रिकॉर्डिंग किया था. मैं गुवाहाटी में रहती हूँ अभी, तो यहाँ हाँ पे ही मैंने रिकॉर्डिंग किया था. वीडियो के टाइम पे मुझे बुलाया गया था वहां पे, लेकिन कुछ प्रॉब्लम आने के वजह से मैं जा नहीं पाई. लेकिन बहुत अच्छा लगा उन लोगों के साथ काम करके, इतना अच्छे से उन लोगों ने काम किया, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा. ओह ग्रेट. सो प्रियंका, हम चाहेंगे कि यू ना आप हमें कुछ और गाने सुनाओ. सम ऑफ योर फेवरेट ट्रैक्स, जो आपके ऑल टाइम फेवरेट हैं, उनमें से कुछ गाने हम सुनना चाहेंगे. ओके, हाउ अबाउट हैवी हैंडसम? देर आर लॉट ऑफ रिक्वेस्ट हैवी हैंडसम की. ओके गाइस, देर इज अ बिट टेक्निकल प्रॉब्लम अगेन. सो प्रियंका, आप सबकी जो ख्वाहिश हैवी हैंडसम, वो जरूर पूरी करेगी. जस्ट लेट हर कम बैक. ओके प्रियंका, आप सुन सकते हो मुझे? यस यस, हाँ, इतना प्रॉब्लम दे रहा है अभी नेटवर्क ना, पता नहीं कोई क्यों. बात नहीं. यहाँ पे फरमाइश आई हैवी हैंडसम की. आपके सारे फैंस चाहते हैं कि आप हैवी हैंडसम गाएं. ओके, ये गाना पहले हम लोगों ने बंगाली में किया था, कोलकाता में. उसके बाद हम लोगों ने ये यहाँ पे भी असम में हम लोगों ने किया है. तो अभी थोड़ा समय गा देती हूँ, ठीक है, सबके लिए. संदे कॉफी कैफे देखा पालू तके, हीरो डोरे बोही लेही कहोटे बुलाते, ना जानो के जे तार नाम, ना जानो के जे तार नाम, लोरा तू है भी हैंडसम, ओ ओ ओ लोरा तू है भी हैंडसम. बस इतना ही. ओके, और अब मैं चाहूंगी आप एक ऐसा गाना गाओ जो आपका ऑल टाइम फेवरेट है. ऑल टाइम फेवरेट, ओके, हिंदी, हिंदी का, ठीक है, हाँ, हिंदी ऑल का. टाइम या फेवरेट, ओके. एक बहुत ही अच्छा गाना है, कैसी पहेली है, ओके, ठीक है, सो वी आर राइट हियर. या रेडी. यस. विथ म्यूजिक, ओके, आई एम गोइंग टू सिंग विथ म्यूजिक. Okay, here we go. हाँ, आपको सुनाई दे रहा है? क्लियरली la
I'm gonna ask you some a few questions jo mere mind mein hai, and then we'll get back to another song from your side. Okay? Okay. Right. So, since you are in this profession since a very long time, तो आप जितने भी newcomers आ रहे हैं, singers आ रहे हैं, उनको क्या advice देना चाहोगे कि वो कैसे आगे बढ़े? ठीक है. Advice नहीं, लेकिन suggestion दे सकती हूँ. Suggestion. Okay? हाँ. Sure. Alright. बस अपने आप में जो एक पावर है अंदर का, उसको सब लोग यूज करें. ठीक है? कभी ये ना बोले कि मैं कम नहीं हूँ, मैं भी, मेरे भी अंदर कुछ है, तो मैं भी कर सकती हूँ, मैं भी कर सकता हूँ, जो भी हो. तो बस वही लेके आगे बढ़ना है. दैट्स सो स्वीट. ओके. एंड आप लाइक आपकी एक ऐसी हॉबी मेरे को बताओ जिसको करने में आपको हमेशा मजा आता है, कि दिस हॉबी मैं कभी भी कर सकती हूँ, मुझे कहीं भी बोल दो. गाना गाना. बस गाना गाना. बस कहीं पे ओके, भी. गाने. ओके, गाने से याद आया, लेट्स हैव वन मोर सॉन्ग देन. आपकी चॉइस का. ओके, थोड़ा सा मैं गाती हूँ श्रेया जी का एक गाना. ठीक है. ले जा ले जा रे महकी रात में, चुरा के सारे रंग ले जा, राती राती में भीगो साथ में, तू ऐसे मुलाकात ले जा. ले जा ले जा रे महकी रात में, चुरा के सारे रंग ले जा, राती राती में भीगो साथ में, तू ऐसी मुलाकात दे जा. ओके. एंड ऑफ कोर्स मैं एक और चीज आपसे जानना चाहूंगी, दैट यू नो अभी जो हम लॉकडाउन पीरियड से जा रहे हैं, राइट, तो इसके लिए आप अपने सारे जितने भी फैंस हैं, व्यूअर्स हैं, उनको क्या एडवाइस देना चाहोगे, किस तरह इस लॉकडाउन पीरियड में अपने आप को यू नो अच्छे से रहना, डिप्रेशन में नहीं जाना, बिकॉज बहुत सारे लोग हैं जो इसे नहीं हैंडल कर पा रहे हैं, बट देर आर ऑल्सो पीपल जो इसे बहुत अच्छे तरीके से हैंडल कर रहे हैं. सो सिंस आपके बहुत सारे फैंस हैं जो अभी आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो अगर आप उनको कुछ भी मोटिवेशनल कहोगे तो उनको बहुत ज्यादा यू नो हेल्प करेगा. एक्चुअली इतने दिनों तक हम सभी घर पे हैं, ये थोड़ा सा डिप्रेसिंग है, लेकिन फिर भी करने के लिए काम बहुत है. हम लोग घर से ही बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि सभी के अंदर कुछ ना कुछ गिफ्ट है, जैसे किसी को गाना आता है, किसी को लिखना आता है, किसी को म्यूजिक बनाना आता है, किसी को डांस करना आता है, तो हम लोग घर से ही ये कर सकते हैं और हम लोग ये शेयर कर सकते हैं. इससे क्या होगा, हम लोग भी खुश है और कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी चलता रहेगा. तो यही करते रहिए, जो भी अच्छा लगे, घर पे बैठे, घर के अंदर सबके साथ करिए, बातें करिए, और अपना खुद का जो अंदर एक जुनून है किसी चीज को लेके, उसको यूज करके आप लोग अभी अपने आप को मतलब इसमें ऐसे घुसा के रखिए कि कोई भी डिप्रेशन या कोई भी कुछ भी खराब आपके अंदर ना आए. बस. ओके. That's great. And how about you know, since you are from Assam, so how about one song in Assami language? How about that? Sorry, I can't hear you. Ha, main bol rahi hu. Can you hear me now? Yeah. Yes. Assamese song. Okay. Yes. Okay. Mera ek gana abhi kuch din pehle release hua hai. Uska naam hai.
ओके हाँ तो वही गाना थोड़ा सा मैं गा देती हूँ. लाहे लाहे तू माँ को बोले खुची सू बुक भरा बहु मीठा अनुभव পাখি মেলা মনে তোমাকে বিচারে তুলিলো আহি সমীর সুবান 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 লুবান লুবান Great, amazing, amazing, Priyanka. Okay, Priyanka, since we are talking about Assam, so it's almost the time of festivals. और जैसे कि आप भी जानते हो that इस बार बिहू फेस्टिवल कैंसिल हो चुका है, तो इस चीज को लेके आपकी क्या फीलिंग्स है? आपको कैसा लग रहा है कि इस प्यारे से फेस्टिवल को कैंसिल कर दिया गया है? तो आपके मन की फीलिंग्स बताइए आपको. एक्चुअली अभी जो सिचुएशन है यहाँ पे सभी में, तो यहाँ पे हम लोग अभी कर नहीं सकते हैं और करना भी नहीं चाहिए. सभी अभी घर पे रहे तो यही अच्छा है, क्योंकि सिचुएशन इतना अच्छा नहीं है अभी. तो खराब तो लगेगा ही, क्योंकि ये हम लोगों का एक फेस्टिवल है यहाँ पे बिहू. लेकिन अभी घर पे हूँ तो घर में ही सब घर के फैमिली के साथ हम लोग सेलिब्रेट करेंगे. हाँ, ये थोड़ा सा खराब लगेगा कि हम लोग हर सीजन पे हम लोग शोज करते हैं, सभी के साथ हम लोग यू नो एंजॉय करते हैं, लेकिन ये नहीं होगा इस साल. फिर भी हम लोग घर पे हैं तो घर के साथ ही करेंगे कोई और. ओके एंड प्रियंका, आप भी जानते हो दैट द असामीज लेजेंड जुबीन गर्ग अभी कुछ दिनों से ही इज नॉट अनवेल, सो उनकी तबीयत खराब है. तो उनको कुछ कहना चाहेंगे उनकी रिकवरी के लिए? जुगिंदा को हम सब लोग बहुत ही प्यार करते हैं. वो जल्दी से जल्दी ठीक होके यहाँ पे आए. हम लोग उनसे मिलना चाहते हैं बहुत जल्दी, उनके साथ बैठ के बातें करना चाहते हैं, उनका फिर से सुनना चाहते हैं. तो आई विश कि वो जल्दी ठीक होके यहाँ आ जाए और बस हम लोगों के साथ रहे. ओके सो प्रियंका, यहाँ पर और भी बहुत सारे यू नो फरमाइशें आ रही हैं कि हमें बस प्रियंका की आवाज सुनिए, बिकॉज़ शी हैज गॉट अ वेरी ब्यूटीफुल वॉइस. सो कैन वी गो फॉर द नेक्स्ट सॉन्ग? या श्योर. ओके, मैं एक मेरा फेवरेट थोड़ा सा गा देती ओके हूँ हिंदी, आपको भी अच्छा श्योर लगेगा. किसी को सपना लगे तू, किसी को बहती हवा, किसी के बस बातों में करे पल में या वहाँ, किसी को सौ झूठ सुन ले, किसी का सच भी गुना, किसी के बस बातों में करे हर चल सारा जहां. जियो में जियो तू पास है पर दूर है, जियो में जियो तेरे हजारों रूप है कोई समझा नहीं, जो भी है बस खूब है. Falling so crazy in love, Tiamo, me Tiamo, tu paas hai, par dur hai. Okay, that was once again crazily amazing. So Priyanka, जैसे कि आप जानते हैं, another musician who is from Assam, जिनका नाम, who is a music director and a composer, जिन्होंने Bollywood movies like थप्पड़ और Article 15 में अनुराग साखिया, जिन्होंने recently अपना project बुजीत किया है, तो उनके release होने वाली है वो project. तो उसके लिए आप क्या कहना चाहोगे उनको? अनुराग बहुत ही अच्छा म्यूजिशियन है. पहली बात तो ये है कि हम लोगों को बहुत ही अच्छा लगता है जब वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं वहां पे. मेरे तरफ से उनको बहुत बहुत प्यार और बेस्ट विशेस मेरे तरफ से. और ऐसे ही वो काम करते जाए, अच्छा अच्छा काम करते जाए. हम लोगों का बहुत बहुत प्यार उनके साथ है.
वाह ग्रेट। एंड अब मैं ना आपके साथ एक छोटा सा रैपिड फायर राउंड खेलने वाली हूँ, आपकी थोड़ी पर्सनल लाइफ के बारे में जानेंगे। ऑल राइट प्रियंका, ऑल सेट? ओके ऑल राइट। चलो सर। तो पहला रैपिड फायर ये है कि आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा है? फेवरेट फेवरेट सॉन्ग सॉन्ग, हिंदी हिंदी, हिंदी इंग्लिश, असामीज, बंगाली, एनीथिंग। हिंदी में लग जा गले। ओके, और आपका फेवरेट म्यूजिशियन या सिंगर कौन है? एक का तो नाम नहीं ले सकती, बहुत सारे हैं, हाँ, लेकिन अभी अरिजीत। अरिजीत सिंह। ओके ओके, सो एक बात बताओ आप मेरे को, अभी करंटली अभी आप टीवी में क्या देख रहे हो? मतलब आजकल टीवी पे क्या ज्यादा देख रहे हो, क्योंकि सास बहू सीरियल्स भी अब रिपीट टेलीकास्ट पे आ चुका है, सो मैं ज्यादातर गाना मतलब गाना देखती हूँ या सुनती हूँ, और मूवीज देखती हूँ ज्यादा, तो बस मूवीज। ओके। आपको खाने में क्या पसंद है, फेवरेट फूड क्या है आपका? सब कुछ फेवरेट मतलब सब चलेगा, सब चलेगा, सब कुछ चलेगा, भी दौड़ेगा ना, सब दौड़ेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ओके। ओके, अच्छा आपका कोई ऐसा कोलैबोरेशन होता है ना, हमारा सपना होता है ड्रीम कोलैबोरेशन कि भाई मुझे इस म्यूजिशियन के साथ कोलैबोरेट करना है, कुछ ऐसा कुछ लिस्ट में है? जब मैं छोटी थी उसी टाइम से मेरा एक ड्रीम है, जो है हाँ, ए रहमान सर के साथ गाना। तो ये ड्रीम ओके ओके, मेरा पता नहीं होगा कि नहीं, लेकिन ये मुझे मतलब बिल्कुल बहुत होगा, इतने सारे लोगों के विशेष है आपके साथ, आई थिंक जरूर होगा। ओके, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कोई बॉलीवुड सेलिब्रिटी जिस पे आपको क्रश है? अरे रणवीर सिंह। ओके, क्या बात है, रणवीर सिंह। बट इफ आई एम नॉट रॉन्ग, रणवीर सिंह तो शादीशुदा है। क्या हाँ, करें, फिर भी क्रश तो क्रश ही है ना। क्रश तो क्रश है। ओके, सो मुझे ना अब आपकी आवाज में एक और गाना सुनना है, विच इज फोटो। फोटो विच वन? अब कोई सा भी, व्हाट एवर यू फील लाइक, जस्ट यू कैन सिंग फोटो। ओके ठीक है, एक एक हिंदी ही गा देती हूँ, ठीक है? ओके श्योर। ओके बातें कुछ अनकही सी, कुछ अनसुनी सी होने लगी, काबू दिल पे रहना हस्ती हमारी खोने लगी। ओके, सो आपके जितने भी फैंस हैं यहाँ पर ये सब जानना चाहते हैं, सो यू आर बेसिकली बेस्ड इन जोरहाट, और यू आर करंटली, यू आर फ्रॉम गुवाहाटी? अभी मैं गुवाहाटी में हूँ, लेकिन मेरा घर ओरिजिनली जोरहाट में है। ओके, सो देर इज सम रिक्वेस्ट फ्रॉम योर फैन, शायद ये ही है प्यार वही विच यू गाया मैंने ऑल, अभी। अभी आपने गाया, क्या बात है। अच्छा, नाउ एवरीवन इज आस्किंग फॉर अ असामी सॉन्ग, एवरीवन इज, असामीज या बिहू असामीज सॉन्ग, एवरीवन इज ओके। आस्किंग फॉर द बिहू, बिहू बिहू का सीजन है अभी, तो थोड़ा सा बिहू गा देती हूँ, बिहू सॉन्ग, ठीक है? या ओके ओ जानो एक हपक कोई पोड़ी ले, ओ तुम्हारे सुकुमार ओए धिपिंग कोई मरी ले, ये नुआ बतरात ओ मनोरे कोथाती ओ ओ न कोई न केने कोई थकू, ए बोपुल बड़ा धानो सीरा खुंदी सिलो, सीरा खुंदी सिलो दी बोले नेपाल तुके ओ ए मुख देखी लेके लोई ने महतो ओ से नाइती सकुल
पूजा ओ से नाटी ए दिन तोय पूजी पी ए ओ से नाटी ही बिना खांदी पी ए ओ कोले रोई नी जानोत ओ कोले रोई नी जानोत बोही That was crazy, amazing. बहुत अच्छा गाया आपने. ओके आप इतने सारे परफॉर्मेंस करते हैं, लाइव परफॉर्मेंस करते हो, रिकॉर्डिंग्स करते हो, तो आपका कोई ऐसा, कहते हैं ना कुछ यादें होती है बहुत फनी होती है, कुछ ऐसा होता है जो कुछ भी ऐसा इंसिडेंट जो हमें हमेशा याद रहता है कि यार यहाँ इस इवेंट में बहुत मजा आया था, कि दिस इज वन ऑफ द मोस्ट मेमोरेबल इवेंट, या कुछ भी ऐसा जो आपको याद हो. बहुत सारे हैं उसके बीच में. मैंने कनारा सॉन्ग गाया है कनारा मूवीज में, साउथ इंडिया का. वहां पे जब मैंने पहली बार गाया था तो उस टाइम पे ना मुझे वो जो लैंग्वेज है मुझे आता नहीं था, तो मैं मतलब ऐसा लग रहा था कि मैं क्या गाऊं. अभी सिखा रहे थे बहुत टाइम टाइम से, लेकिन फिर भी ना अपना खुद का लैंग्वेज नहीं है, तो गाने के टाइम पे कभी कभी ऐसा मतलब लग जाता था. तो इतना मतलब इतना फनी लगता था उस मोमेंट में, तो ऐसा लगता था कि मैं अभी हंसू या मतलब ना, मतलब अपने आप को यू नो कंट्रोल करो, क्योंकि सभी लोग बैठे हुए हैं तो क्या करें अभी. बस वही उस मोमेंट को मतलब याद करके अच्छा लगता है. ओके सो सिंस प्रियंका आप अरिजीत सिंह की फैन है बहुत बड़ी, तो अगर उनका कोई एक गाना हमें सुनने को मिले जो आपको भी बहुत अच्छा लगता है. सभी गाना मुझे बहुत पसंद है उनका, कोई भी तो रीसेंट ट्रैक्स में जो आपको बहुत पसंद आया उनके. जो भी गाते हैं मुझे बहुत ही पसंद है. तो तो ठीक है, मैं थोड़ा सा सोच लेती हूँ कौन सा हाँ गाना. हाँ श्योर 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 आराम से, बिकॉज बहुत सारे फैंस हैं जिनको प्रियंका प्लीज कीप ऑन सिंगिंग, हमें आपकी आवाज सुननी है, बस यही कमेंट्स में आ रहा है. थैंक यू सो मच. ओके सो आपके सारे फ्रेंड, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, व्यूअर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, फैंस हैं, सब आपको हाय बोल रहे, तो एक बार आप भी अपने तरफ से इन सबको एक बार हाय बोल दो अच्छे से. हेलो एवरीवन, हेलो, आई लव यू ऑल. ओके एक ऑल राइट सो आ रहा है, मुस्कुराने की वजह तुम हो. दो या लाइन गा देती हूँ, ठीक. ओके मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो. जिया जाए ना जाए ना जाए ना तेरे बिना रे. बस इतना ही आता है अभी, याद नहीं है. ग्रेट ग्रेट. ओके प्रियंका, सिंस यू नो मेरी भी एक ख्वाहिश है कि आप मेरा भी एक फेवरेट सॉन्ग, अगर आप वो दो लाइन सुना दोगे तो आई विल बी वेरी ऑब्लिगेटेड. श्योर. सो माय फेवरेट सॉन्ग इज फ्रॉम द मूवी बचना है हसीनो, खुदा जाने के. ओह वाव, मेरा भी फेवरेट है गाना, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे वो गाना. थोड़ा सा गा दे. या प्लीज. चिते में यू ही रुकता हो, तुम पे ही आके रुकता हो, क्या ये सबको होता है, हमको क्या लेना है सबसे, तुमसे ही अब बातें सबसे बन गए हो तुम मेरी दुआ. थैंक यू सो मच प्रियंका. एंड वन मोर लास्ट क्वेश्चन यू नो आपसे, कि सिंस वी आर जस्ट यू नो अबाउट टू यू नो कह सकते हैं कि बहुत चेंजेस आए हैं लाइफ में सभी के बिकॉज ऑफ दिस सेल्फ आइसोलेशन, तो आपने इन इस क्वारंटाइन पीरियड में कुछ ऐसा है कि कुछ आपने नया सीखा, या कुछ आपने कुछ आपको अंदर से फील हुआ कि आपको कुछ नया और सीखना है? एक्चुअली हमेशा लगता है कि हर दिन हम लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, और मैं चाहती हूँ कि मैं भी सीखूँ. और अभी हम लोग लॉकडाउन है, तो इस टाइम पे मुझे बहुत सारे यू नो थॉट्स आए हैं कि मैं अगर ऐसा करूँ. प्लानिंग्स कर रही हूँ अभी बहुत सारे कि इन फ्यूचर हम लोग क्या करेंगे, कैसे करेंगे, मेरे प्रोफेशन को लेके, करियर को लेके, गाने को लेके, म्यूजिक को लेके. तो वही सब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ओवर द फोन. सो देखते हैं क्या होता है. और ऐसा भी हो रहा है कि
पुराने यू you नो know, जो हम लोगों का हॉबीज है वही अब निकल के आ रहा है, उभर के आ रहा है फिर से। जो नर्सरी में हम लोगों ने ड्राइंग किया था अभी भी कर रहे हैं घर पे बैठ बैठ के बोर ओके होके। और फनी थिंग ये है कि उस टाइम पे जो मैंने ड्राइंग किया था अभी भी वैसा ही है, कुछ भी इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ, ओके वैसा ही है। ओके सो प्रियंका, पोखरबाजी एंड ऑफ कोर्स सेवन एंटरटेनमेंट्स, आई वुड रिक्वेस्ट यू कि उनके लिए आप दो लाइनें बस कुछ गा के सुना दो, बिकॉज वी आर जस्ट अबाउट टू एंड दिस लाइव सेशन. सो बिफोर दैट, फॉर द सेवन एंटरटेनमेंट्स एंड पोखरबाजी के लिए दो लाइनें. थैंक यू सो मच सेवन एंटरटेनमेंट एंड ऑफ कोर्स यू एंड ऑल द लवली पीपल आउट देयर, थैंक यू सो मच। बस ऐसे ही आप लोग हंसी मजाक से रहिए, खुश रहिए, सब सब अच्छा हो जाएगा। ज्यादा दिन नहीं है, बस ठीक हो जाएगा। और लास्ट में मैं एक पुराना गाना गाती हूँ, ठीक है? एक बहुत श्योर ही श्योर अच्छा, श्योर श्योर अजीब दास्तां है, कहां शुरू कहां खत्म, ये मंजिल है कौन सी, ना वो समझ सके ना हम, अजीब दास्तां है, कहां शुरू कहां खत्म, ये मंजिले है कौन सी, ना वो समझ सके ना हम। थैंक यू। Thank you so very much, Priyanka, and thank you so much for joining us here माय on प्लेजर। behalf of the entire team of Seven Entertainments and Pokerbaazi.com. I thank you once again. Please stay home, stay safe. Thank you so much, Priyanka, and hope to see you very थैंक soon. यू, Thank you so much. Thank you. थैंक यू, थैंक यू सो मच, बाय बाय।